हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। बेसिकली मैंने नोट्स परचेज की थी तो उसी की अनबॉक्सिंग वीडियो तो बेसिकली मैंने इसको पीडब्ल्यू से परचेज किया है, जो कि सेट ऑफ 6 का मैंने परचेज किया है। मुझे ये 484 का मिला है आफ्टर कूपन कोड। मेरे पास कूपन कोड था तो मैंने उसको कूपन कोड लगा दिया था, तो मुझे ये 484 का मिला है। में मुझे बिल मिला है और कुछ भी नहीं था, सिर्फ नोट्स का बिल था। बात करें नोट्स की क्वालिटी की तो डिसेंट सी क्वालिटी थी, बहुत ज़्यादा अच्छी भी नहीं क्वालिटी थी और बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं थी। फ्रंट पेज पे कवर पे अब्दुल जी की फ़ोटो लगी थी और ये अनरूल्ड नोट्स हैं। मुझे अकाउंट्स की नोट्स बनाई थी तो ये अनरूल्ड नोट्स है।